हेलो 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 गाइस। हेलो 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 भाई लोग, कैसे हो आप सभी लोग? वाह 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 मजाक करो, बहुत फालतू बोला मैंने। गाइस आई डोंट नो बट शायद से आपको मेरा जो ये है इधर का लॉबी म्यूजिक बहुत जोर से सुनाई दे रही होगी, मुझे नहीं पता, बट अगर दे रही है तो आई एम वेरी मच सॉरी। बट आज का वीडियो का टॉपिक होने क्या वाला है, तो द टॉपिक इज माई गिल्ड। यस, मेरा गिल्ड है। मैंने अपना लास्ट लॉन्ग वीडियो उसके ऊपर ही बनाया था, मेरा गिल्ड आईडी वाईडी दे दिया था। आपको आना है तो आइए, वरना आपको नहीं आना तो मत आइए। इस बार भी सेम हालत है, आपको आना तो आइए वरना मत आइए, क्योंकि मैं ज़्यादा किसी को फोर्स करते रहता हूँ नहीं, क्योंकि मुझे ज़्यादा फोर्स करने वाले लोग पसंद नहीं। ओके भाई, क्या छपड़ी लग रहा हूँ, छोड़ो। वैसे मैं अभी गिल्ड दिखा देता हूँ अभी आपको, ज़्यादा वैसे जैसे करते नहीं रहते। ये है मेरी गिल्ड, 18 लोग हैं। अभी जस्ट मैंने कुछ लोगों को किक किया जो कि 30 डेज ऑफलाइन है। ये दोनों जो है ना, ये दोनों आपको जो दिख रहे हैं, ये दोनों एक से हाँ ये दोनों मेरी ही आईडी है। 30 दिन से खोला नहीं है, मैं इसको आउट नहीं करूँगा। बाकी कुछ लोग, ये मेरी ही आईडी है, ये भी मेरी आईडी है, ठीक है। इन सबको रहने देते, बाकी देखते हैं। मतलब अब बाकी तो मैंने किक कर दिया है, और भी अगर हो गए तो उनको भी किक करना होगा। इसीलिए सोच रहा हूँ यार, गिल्ड में कोई आएगा ही नहीं, ऐसे तो गिल्ड 0 उनकी हो जाएगी प्लेयर्स। इसलिए मैं चाहता हूँ कि आप लोग आए, आप लोग। यस, गिल्ड आईडी में आपको दे देता, आप पे छोटा छोटा अक्षरों में लिखा है, आपको दिखेगा नहीं शायद, इसलिए मैं यहाँ पे लिख देता हूँ 3035। ये 5 है, हाँ 5 है। मैं हैंड राइटिंग थोड़ा समझ सकते हो ना, स्क्रीन में लिख रहा हूँ 303570 हाँ ये 0 है, 02623 अब इसको काटो 2623। मैं आपको फिर से लिख के दिखाता हूँ 3035702623। बस हो गया। ये मेरा गिल्ड आईडी एकदम रियल गिल्ड है, मेरी गिल्ड है। आपको इधर से भी प्रूफ दिखा देता हूँ, ये देखिए, ये मैं ही हूँ सनफ्लावर, और ये मेरी दूसरी आईडी। यस, मैंने अपनी ये मेरी सबसे पुरानी आईडी है ये। इससे भी पहले मैंने एक बनाई थी 2018 में, जब मैं 5 साल का था, 5 या 4 साल का, तब मैंने फ्री फायर खेलता, पर मुझे कुछ समझ आया नहीं, इसलिए मैं डिलीट कर दिया। ये वाली आईडी अब हो चुकी है 1 साल पुरानी आईडी, और मैं यहाँ पे डायनामिक डो में ही हूँ अपने दूसरे आईडी के साथ, और मैंने ये आईडी दे दी है मेरी बहन को। यस चलो, आपको गिल्ड का तो वो दिखा दिया है, गिल्ड का आपको इंट्रो भी हो चुका है। बट अभी है गेम प्ले की बात। गेम प्ले में अभी भी मैं नॉर्मल नहीं हूँ, अभी मैं थोड़ा प्रो हो चुका हूँ। एंड सेकेंड थिंग इज, मैं एक सेकंड एक चीज़ दिखाता हूँ आपको। ये भी मेरी ही आईडी। ओके, ये देखो, मेरा नाम भी लिखा है तनुष, मेरा ही आईडी है। थोड़ा सा नूब कपड़े लग रहे हो गया, बट रैंक देख के आपको पता चल जाएगा। मैं मास्टर जा चुका हूँ 2 बार, लास्ट टाइम हीरोइक गया, वो अब मैं आपको नहीं बताऊंगा किस वजह से, बट जो वजह था वो बहुत बुरी वजह थी। हम चुपचाप स्टार्ट करते मैच गंभीर का। और प्लीज़ कमेंट करना आपको गिल्ड में क्यों नहीं आए, नहीं छोड़ो, क्यों नहीं है वो मत बताओ, बट अपना यूआईडी दे देना। आपको नहीं पता अगर कैसे आईडी सर्च कर नहीं आते, मतलब आना कैसे होता है, तो अपनी यूआईडी दे देना, मैं आपको फ्रेंड रिक्वेस्ट कर दूँगा, ठीक है। आगे कौन है भाई? अमन वाइटी, वाह
यूट्यूब चैनल वाला है नहीं, ऐसे ही वो रख लिया बस। सब पता है इन लोगों का। मैंने ही रखा था पहले, क्या रखा था मैंने नाम अपना, तनुष पीटीओ। अब पीटीओ का मतलब पूछो, मुझे भी नहीं पता। मैं चुप हो जाता हूँ भाई। भाई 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 बाय बाय बाय, मेरे भाई मेरे भाई मेरे भाई मेरे भाई मेरे भाई मेरे भाई। गाइस ये देखो ट्रिक, टिप्स एंड ट्रिक्स। नहीं बताता तो ही ज़्यादा अच्छा होता शायद से। गाइस चिंदी लोग हैं भाई, इनको हराना मेरे लिए कुछ ज़्यादा इजी ही हो गया। हो गया सच में हो गया भाई, सच में हो गया। ठीक है, मैं वॉल्यूम बहुत कमा कर खेलता हूँ, मेरा ऐड भी हो जाता है। मैं क्यों खेलता हूँ बताता हूँ, आपके कंफर्टेबिलिटी टी। अरे यार बहुत इजी हो गया, कुछ ज़्यादा ही इजी। अरे यार क्यों मैंने ये बोला था, बोलने के कारण ही हारा हूँ। कोई दिक्कत नहीं, कुछ प्रो प्लेयर आ जाते, मतलब कुछ नूब आ जाते हैं, तुक्का लगा उसका। अबे शिट, अच्छा ठीक है तुक्का लगा, तुक्का गाइस, सब तुक्का होता है। जिंदगी तुक्के में जी मतलब बची हुई है, वरना सारे लोग भाई अब तक खत्म थे, समझे ना? सारे लोग अब तक खत्म थे। हैं, पूरी दुनिया को मैं झुकाता हूँ सपने में। हैं, ज़्यादा फालतूगिरी ना करना वरना पेला जाएगा, समझे? सामने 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 ए बेड़िया, सामने बेड़िया बेड़िया ए बेड़िया, वड्डा बेड़िया भाई। अब देखना मर जाएगा तो तेरे मरा ही नहीं है तो मरा ही नहीं भाई, मरा ही नहीं। मुझसे पंगा ना ले, मुझसे पंगा मत ले, मुझे बड़े अच्छे से आता है। गाइस अगर आप चाहते हो कि मैं लाइव स्ट्रीम करूं तो इस वीडियो को लाइक करो, वीडियो लाइक करो। चैनल में न्यू हो तो सब्सक्राइब करो, प्लीज़ सब्सक्राइब करो भाई। मैं बहुत इनएक्टिव रहता हूँ, मुझे भी पता है, बट वो मेरी कंडीशन के कारण होता है, और बाकी यूट्यूबर भी कंडीशन के कारण ही इनएक्टिव रहते हैं। भाई मैंने बाकी यूट्यूबर की तरफ से क्यों बोल दिया भाई। अगर आप इस वीडियो को लाइक करोगे तो मैं इसकी दाढ़ी काउंट करने की कोशिश करूँगा। भाई करो भाई, करो। अब जितने तेज़ करोगे उतने स्पीड में ही मैं एकदम वो करूँगा, क्या बोलते उतने स्पीड में ही मैं क्या करूँगा उतने स्पीड में ही मैं इसकी दाढ़ी काउंट करूँ। क्यों कर लिया मैंने? कुछ लोग होते हैं भाई वो ज़्यादा सीरियस, जोक को भी रियल समझ लेते। सच में करूँगा, और फिर जब नहीं करता तो साला अनसब्सक्राइब करके चले हैं। कहाँ है भाई बंदा? भाई मैं AWM गजब चलाता हूँ, मानो या ना मानो, मैं AWM गजब चलाता हूँ।
मेरा आप लोग ये कमेंट करो, मैं आज आपको पूरा कमेंट करने छोड़ के रहूँगा। मैं आपको कमेंट करना ही होगा आज आपको। आज ही आप कमेंट करो कि कौन सा गन आपका फेवरेट है फ्री फायर में। न्यू प्लेयर्स विल बी चूज M10 कंफर्म। भाई साहब मैं नेटवर्क चला गया था, नेटवर्क चला गया तो उसी से अब बूया हो चुका है, बूया हो चुका गाइस। सो आज के लिए इतना ही। आप अपना UID कमेंट कर दीजिएगा अगर आपको नहीं पता कि कैसे करते हैं वो क्या बोलते हैं ID सर्च, गिल ID सर्च। तो आप अपना UID सर्च कर दीजिएगा, मतलब सॉरी कमेंट कर दीजिएगा, मैं आपको रिक्वेस्ट भेज दूँगा, ठीक है। वैसे भी मैं बहुत कम ही मेरा मतलब फुल जगह भरा है, ठीक है। सो आज के लिए इतना ही। बाय बाय, टाटा, गुड नाइट, सी यू एंड हैप्पी न्यू ईयर, हैप्पी न्यू ईयर, हैप्पी न्यू ईयर, हैप्पी न्यू ईयर। आखिर मैं छोड़ो हैप्पी न्यू ईयर क्यों बोल रहा? अरे भाई रुक जाओ, मैं हैप्पी न्यू ईयर इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि मुझे भी नहीं पता, मुझे कहना चाहिए हैप्पी होली क्योंकि कल है होली, होली है।